वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। बेटा आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम है, मैं बॉटम रो का टेस्ट है। ठीक है बेटा, आपका मुश्किल टेस्ट है। एक सवाल आपसे पूछना है, आप मुझे बता दें वर्ड में बनी हुई फ़ाइल को क्या कहा जाता है? डॉक्यूमेंट्स कहते हैं। ठीक है बेटा, स्टार्ट करें। लॉन्ग में आपने लिखना है और एक ही दफ़ा आपने लिखना है। यस जी, स्कोर क्या है? स्कोर है जी 49। यस जी 49 स्कोर आपका रहा है बेटा। इस हिसाब से आपका स्कोर बनता है 20। एक नंबर आपका कम आया है। खैर ठीक है बेटा, थैंक यू।